अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब खैर आफियत से होंगे और बहुत सारे मज़े में होंगे। तो दोस्तों एक नए हाइब्रिड फ़िल्टर को लाया है, तो दोस्तों पूरा मुलाहिज़ा कीजिए। वीडियो के आखिरी हिस्से में चलाना भी दिखाएंगे, तो दोस्तों पूरा मुलाहिज़ा कीजिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी मुलाहिज़ा करके दिखाते हैं, तो दोस्तों अंदर से भी दिखाएंगे इस मोटर कार को। तो दोस्तों अभी खिड़कियाँ खुली छोड़ी है, तो पूरा मुलाहिज़ा कीजिए। ये रंग भी दिया है। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर फरमाना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को भी दबाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें।